नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थी एंड टेस्टी लाइफ चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे जो मौसम बदल रहा है इस टाइम। ठंडी का मौसम शुरू होने वाला है और गर्मी ख़त्म होने जा रही है। आजकल मौसम ऐसा है, हम पंखा चलाते हैं तो ठंड लगती है, पंखा बंद करते हैं तो गर्मी लगती है। हम आज के वीडियो में आपको बताएंगे इस बदलते मौसम में सर्दी, जुकाम, हल्का बुखार, इन चीज़ों से कैसे बचें। कुछ जड़ी बूटियां हैं, बहुत ही सस्ती और बहुत असरदार जड़ी बूटियां हम आपको आज दिखाएंगे। इनसे कैसे आप दवाई बनाएंगे वो भी बताएंगे और बहुत असरकार दवाइयाँ हैं। दोस्तों, एक बार इनका नाम ये बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस चैनल के ज़रिए हम हर रोज़ एक दो वीडियो डेली डालेंगे और आपकी हेल्थ के ही बारे में डालेंगे जिनका आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। अच्छा जी, तो देखिए दोस्तों, मैं आपको ये जड़ी बूटियाँ दिखाता हूँ। सबसे पहले है ये अंजीर है जी, इसको ड्राई फिग भी बोलते हैं। अंजीर है, इसका काम क्या होता है, ये लीवर को साफ करता है और बहुत ताकतवर है और मोटापा भी कम करता है। ये दूसरी चीज़ है जी खूब कला, इसको बोलते हैं हेज मस्टर्ड सीड भी बोलते हैं इसको जी। और इसका काम, इसमें प्रोटीन, विटामिन सी, फाइबर, मिनरल सब प्रचुर मात्रा में होता है जी। ये है मुनक्का जी। मुनक्का को इंग्लिश में बोलते हैं जी ड्राई ब्लैक ग्रेप्स। इसका काम वात और पित्त सभी दोषों को संतुलित रखना होता है जी। ये सर्दी के लिए एक बहुत ही बढ़िया औषधि है दोस्तों। ये है जी साबुत हल्दी, हल्दी की गांठ, इंग्लिश में टर्मरिक बोलते हैं इसको जी। ये ऐसी जड़ी है दोस्तों, कैंसर तक से लोगों को बचाती है और डिप्रेशन में भी बहुत बढ़िया काम करती है। तो आज जो हमारा विषय है, आज का विषय है भाई, जो बदलते मौसम में आजकल सर्दी, जुकाम और हल्का बुखार, इन बीमारियों से कैसे बचें। ये वीडियो इन्हीं चीज़ों के लिए है। तो दोस्तों, जैसे आपने क्या करना है, 5-6 अंजीर ले लो, 2 चम्मच खूब कला के ले लो और 30-40 दाने मुनक्का ले लो, हल्दी की गांठ ले लो 6-7। इन सभी को मिला के पीस लो। सभी को मिला के पीस के 1 गिलास पानी में 1 चम्मच डाल के उस पानी को इतना उबालें कि वो आधा रह जाए। से 2-3 चम्मच सवेरे, 2-3 चम्मच दोपहर को, 2-3 चम्मच रात को, खाना खाने के आधा घंटा बाद लेने हैं जी। और इसमें ठंडी चीज़ों का आप अभी परहेज रखना है। जिन भाइयों को ये दिक्कत है, ठंडी चीज़ों का परहेज रखें, जैसे दही, लस्सी, चावल, फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, केला, ऐसी चीज़ों का परहेज रखें जी। और पहले दिन से आपको कितनी भी खांसी है, जुखाम है या सिर दर्द है, हल्का बुखार है, सभी बीमारियों में पहले दिन से बहुत असर दिखेगा जी। 4-5 दिन में आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे जी। मैं एक बार और आपको ये सभी आइटम दिखाना चाहता हूँ। ये अंजीर है जी, ये खूब कला है, ये मुनक्का है, ये साबुत हल्दी की गांठें हैं। तो दोस्तों, बने रहिए। अगले वीडियो में फिर हम आपको कोई भी सेहत से जुड़ी बहुत बढ़िया वीडियो लेके आएंगे। धन्यवाद।